वो गाड़ी है मैनुअल है। इसके जो कस्टमर का कहना है कि सुबह फर्स्ट टाइम मैं जब गाड़ी स्टार्ट करता हूँ गाड़ी के अंदर से आवाज़ आती है। अब हम चेक करते हैं, इंजन वाली साइड पे आती है। और अब हम चेक करते हैं किस चीज़ की आवाज़ है। ये जस्टर है और इसकी ये आवाज़ है। एक ये आवाज़ है बस ठीक। ये न्यू एडजस्टर है, ये न्यू एडजस्टर है। ये हम इंस्टॉल करने लगे अभी गाड़ी के अंदर। इसके अंदर आवाज़ नहीं है, ये न्यू है, इसके अंदर आवाज़ नहीं है। माशाल्लाह ये गाड़ी ओके हो गई है। माशाल्लाह बिल्कुल गाड़ी ओके हो गई है और ये गाड़ी स्टार्ट खड़ी है।